Hello Medicos, I am Ankita Lunawat and welcome back to my channel The Learning Medico। आज की वीडियो में हम देखेंगे थर्ड हार्ट साउंड और फोर्थ हार्ट साउंड इन डिटेल। इसकी पहली वाली वीडियोस में हमने हार्ट साउंड्स देखे, फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकेंड हार्ट साउंड देखे इन डिटेल, क्योंकि क्लिनिकली वो दो बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज देखेंगे हम थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड। ऑल्सो मेरे हैंड रिटन नोट्स के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर कुछ नोट्स पोस्टेड है। और हार्ट साउंड्स के नोट्स मैंने क्रेयॉन्स ऐप पर पोस्ट किए हैं, तो जाइए डाउनलोड कीजिए ये ऐप, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और लॉगिन करते वक्त मेरा रेफरल कोड ज़रूर यूज़ कीजिए। सो द थर्ड हार्ट साउंड ऑल्सो मेरी पैरासाइटोलॉजी की बुक द पैरासाइटोलॉजी नोट्स अवेलेबल है अमेजोन पर, तो जाइए उसे भी चेकआउट कीजिए। सो द थर्ड हार्ट साउंड क्यों प्रोड्यूस होती है? पहली बात तो थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड इनऑडिबल है स्टेथोस्कोप से, हमें सिर्फ फर्स्ट और सेकेंड हार्ट साउंड स्टेथोस्कोप से सुनाई देता है। सो द थर्ड हार्ट साउंड क्यों प्रोड्यूस होती है? रशिंग ऑफ द ब्लड इनटू द वेंट्रिकल्स। जब वेंट्रिकल्स में ब्लड रश करता है तब हमें थर्ड हार्ट साउंड सुनाई देती है। अब कब होगा? क्योंकि वहाँ पर क्या होता है, वाइब्रेशंस आ जाती है कॉर्डी टेंडिनी में, इसलिए हमें ये थर्ड हार्ट साउंड सुनाई देता है। अब ये कैरेक्टरिस्टिक क्या है? ये पहली बात तो ये इनऑडिबल है और ये शॉर्ट और बहुत लो पिच्ड है, बहुत स्लो होता है, बहुत लो पिच्ड रहता है, इसलिए हमें ये सुनाई नहीं देता स्टेथोस्कोप से। बट कुछ ऐसी पैथोलॉजिकल कंडीशन है जहाँ पर हमें थर्ड हार्ट साउंड सुनाई देगा, तो वो कौन सी है? aortic regurgitation, कार्डियक फेलियर और कार्डियोमायोपैथी। ये तीन कंडीशंस में हमें थर्ड हार्ट साउंड सुनाई देगा। तो ये क्यों होता है? ड्यू टू द रशिंग ऑफ द ब्लड इनटू वेंट्रिकल्स की वजह से ये साउंड प्रोड्यूस होता है। नाउ द फोर्थ हार्ट साउंड कब होता है? एट्रियल सिस्टोल के वक्त। अब इसका क्या कॉज है? कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द एट्रियल मस्कुलेचर। सिस्टोल के वक्त एट्रियस कॉन्ट्रैक्ट होती है और ये कॉन्ट्रैक्शन की वजह से फोर्थ हार्ट साउंड दिखाई देता है। वैसे तो फोर्थ हार्ट साउंड भी इनऑडिबल है स्टेथोस्कोप से, क्योंकि ये बहुत लो पिच्ड होता है। बट कुछ ऐसी पैथोलॉजिकल कंडीशंस है जहाँ पर फोर्थ हार्ट साउंड ऑडिबल होता है। वो कौन सी है? वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी, लॉन्ग स्टैंडिंग हाइपरटेंशन और आयोर्टिक स्टेनोसिस। ये तीन कंडीशन है जहाँ पर हमें फोर्थ हार्ट साउंड भी स्टेथोस्कोप से सुनाई देता है। वैसे क्लिनिकली देखा जाए तो थर्ड एंड फोर्थ हार्ट साउंड इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, फर्स्ट और सेकेंड हार्ट साउंड हमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो होप यू लर्न द टॉपिक वेरी वेल। इफ सो देन प्लीज हिट ऑन द लाइक बटन and do check out my notes on crayons app. Thank you.